हेलो हेलो, चलो कुछ हंसें, कुछ सीखें, देखें अभी और फ्रेंड्स को, देखें उनकी नन्ही नन्ही शैतानियाँ, तालियों में लिपटी छोटी सी विन और गायब होती नन्ही नन्ही परेशानियाँ। अभी और फ्रेंड्स की फन फिल्ड सीरीज को लिखा है डॉक्टर कुसुम अरोड़ा ने। आइए इन छुटपुट शरारतों को करें एंजॉय टुडे एंड एवरी डे, एक बार या बार बार। अभी गार्डन में फूलों संग खेल रहा था। उसके साथ थी 4 तितलियां, हरी यानी ग्रीन, लाल यानी रेड, पीली यानी येलो और नीली यानी ब्लू। सब खेल रहे थे। तभी एक चिड़िया आई, बोली छुपो छुपो, भेड़िया यानी वुल्फ हफ पफ आ रहा है। अभी बोला क्यों, वह तितलियां भी खाता है? चिड़िया बोली हाँ, उसे तितलियां खाना बहुत अच्छा लगता है। सारी तितलियां छुप गईं फूलों के पीछे। तभी हफ पफ भेड़िया आया और बोला तितलियां कहाँ हैं? चली गई? कोई बात नहीं, मैं अभी को खाता हूँ। तितलियों ने ये सुना, झट से फूलों के पीछे से बाहर आई और हफ पफ के नाक के पास थोड़ा ऊपर गोल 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 घूमने लगी। हफ पफ भेड़िया कूदा उन्हें खाने के लिए और तितलियां उड़ गई। हफ पफ उनके पीछे पीछे भागा और तितलियां एक पहाड़ी के एज के ऊपर उड़ने लगी, गोल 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 गोल। हफ पफ वहां तक पहुंच गया, उन्हें वहां देखा। उसे जैसे ही हफ पफ ने उन्हें खाने के लिए एक बड़ी सी छलांग लगाई और वो धड़ाम से नीचे गिर गया। तितलियां उड़कर अभी के पास वापस आ गईं। अभी ताली बजाकर हंसने लगा। और जानते हैं सबने क्या गाया? सबने वही गाया, We are friends, we are friends, we are Abhi और friends, we are friends, we are friends, we are Abhi और friends। कैसे लगे अभी और फ्रेंड्स? क्या कर रहे हैं आप? जल्दी से करिए लाइक और सब्सक्राइब, क्योंकि हम आपकी सब्सक्रिप्शन का कर रहे इंतज़ार।